लगी है। जब भगवान विदुरानी कुटिया में गए, बोले कि काकी बहुत जोर की भूख लगी है। विदुरानी बोले कि प्रभु आप इतनी बड़ी महल से आ रहे हैं कि आपको वहाँ भोजन नहीं मिला? भगवान ने कहा काकी आज तो मुझे तेरे घर का ही भोजन करना है, मैं वहाँ कैसे खा लूँगा, इसलिए हमको कुछ खिलाओ, बहुत जोर की भूख लगी है। अब विदुरानी बोली अच्छा प्रभु बैठे रहिए, मैं अपने हाथों से बहुत सुंदर केले के बगीचा लगा करके आई हूँ, वहाँ मैं जा रही हूँ और आपको सुंदर सुंदर फल लाकर खिला रही हूँ। विदुरानी गई अपने केले के बगीचे में, खूब सुंदर सुंदर केले का फल तोड़ी, उसको बढ़िया धो करके और थाल में सजा करके लेकर भगवान सामने आ गई। और विदुरानी भगवान को भोग लगा रही है। विदुरानी भगवान के मुखार बिंद को देख रही, भगवान कितने सुंदर है, आज भगवान ने मेरी कुटिया को पवित्र कर दिया, मेरी कुटिया में भगवान का आगमन हुआ है, आज मेरा कितना बड़ा सौभाग्य, मेरा जीवन धन्य हो गया कि भगवान मेरे कुटिया में आए हुए हैं। विदुरानी केले को उठाकर केले का छिलका को छीली और छिलका छील करके भगवान के मुख में लगा दी। भगवान केले का छिलका खा गए। फिर केला छील रही है, फिर भगवान के मुख में दे रही, भगवान केला का छिलका खाए जा रहे हैं। भगवान 5 केले का छिलका खाए, 10 केले के छिलका खाए, 1 दर्जन खाए, 2 दर्जन खाए, 3 दर्जन खाए। भगवान न जाने कितने केले को खा गए। यानी विदुरानी को यह पता नहीं कि मैं भगवान को क्या खिला रही हूँ। विदुरानी को यह बस ये अच्छा लग रहा है कि भगवान मेरे घर आए हुए हैं। विदुरानी भूल गई है भगवान ने को केला का छिलका खिला रहे हैं, केले का फल जो है बगल में गिराती जा रही है और भगवान बड़े भाव से बड़े प्रेम से केले का छिलका खाए जा रहे हैं। भगवान जब केला का छिलका खा लिए, तेरे विदुर जी महाराज जी आए और बाकुटिया के बाहर से, अरे विदुरानी क्या कर रही है, भगवान आने वाले, जल्दी साफ सफाई करो, भगवान की व्यवस्था करो, आ रहे हैं। विदुरानी ने कहा कि महाराज जी प्रभु तो कब से आ गए हैं, आप आइए अंदर। अरे मेरे भगवान आ गए हैं, हो कितना मेरा हो भाग्य, भगवान मेरे कुटिया में आ गए हैं। विदुर जी बड़े प्रसन्न हो गए। विदुर जी जब विदुरानी के पास आते हैं, देखते हैं भगवान बैठे हुए हैं। अरे विदुरानी भगवान कुछ खिलाई कि नहीं खिलाई? हाँ भगवान को मैंने केला खूब खिलाई, भगवान बड़े प्रेम से केला खाए हुए हैं। केला खाए हैं भगवान? कहे हाँ। विदुर जी देख रहे हैं कि केला बगल में फेंका हुआ है और छिलका गायब है। भगवान ने कहा करे विदुरानी भगवान को तुमने क्या खिलाया? विदुरानी बोलती है भगवान को मैंने केला खिलाया। है केला? कहे पगले ये क्या है? अब विदुरानी जैसे देखते हैं केला बगल फेंका गया है, छिलका गायब है, और तो बेचारी रोने लगी, हे प्रभु ये मैंने क्या कर दिया, इतना बड़ा अपराध। मैंने आपको केला खिलाया, आप हमारे कुटिया में पहली बार आए हो और मैंने आपको केला का छिलका खिलाया, लेकिन गोविंद आपने बताया क्यों नहीं कि आप केले का छिलका खा रहे हो? मेरे गोविंद ने कहा कि हे काकी मुझे तनिक भी ख्याल नहीं कि मैं क्या खा रहा हूँ, लेकिन जो भी खा रहा था ना बड़ा प्रेम था उसमें, बड़ा मिठास था। विदुर जी बोले कि देवी बताओ भगवान माखन खाने वाले हैं, मिश्री खाने वाले हैं, तुमने मेरे गोविंद को छिलका खिला दिया। ऐसा कर जल्दी से भगवान को माखन खिलाओ, मिश्री खिलाओ, दही खिलाओ। विदुरानी जब भगवान को माखन मिश्री खिलाने लगी तो भगवान ने विदुरानी का हाथ पकड़ लिया। भगवान ने कहा काकी एक बात बोलूं, जो प्रेम उस केले के छिलके में था ना वह प्रेम इस माखन मिश्री में नहीं है। बड़ा सुंदर, बड़ा मिठास था। भगवान ने विदुर जी को आशीर्वाद देकर, विदुरानी को आशीर्वाद देकर जब वहां से चल दिए तो विदुर जी को और विदुरानी को उधर सबरी मैया को भगवान हमेशा याद रखते हैं। भगवान ने कहा कि जीवन में सबको मैं भूल सकता हूं, लेकिन मैं एक विदुर जी, विदुरानी को और दूसरी सबरी मैया को मैं नहीं भूल सकता। जो प्रेम था, जो विश्वास था इन लोगों के अंदर भगवान के प्रति, ईश्वर के प्रति, उसको मैं कभी नहीं भूल सकता। तो भगवान क्या देखते हैं? प्रेम देखते हैं। प्रेम कितना है आपके अंदर कि सबसे ऊंचे प्रेम सगाए, सबसे ऊंचे
सगाए। दुर्योधन के मेवा त्यागे, साग विदुर घर खाए। दुर्योधन के मेवा त्यागे, साग विदुर घर खाए। सबसे ऊंचे प्रेम सगाए, सबसे ऊंचे प्रेम सगाए। झूठे फल सबरी के खाए, बहुविध स्वाद बताए। झूठे फल सबरी के खाए, बहुविध स्वाद बताए। राजसु यज्ञ युधिष्ठिर कीन्हा, तामे झूठ उठाए। सबसे ऊंचे प्रेम सगाए, सबसे ऊंचे प्रेम सगाए। ऐसे प्रीत बढ़े वृंदावन, गोपियन नाच नचाए। ऐसे प्रीत बढ़े वृंदावन, गोपियन नाच नचाए। सूर क्रूर यही लायक नाही, केहि लगी करहु बड़ाए। सबसे ऊंचे प्रेम सगाए, सबसे ऊंचे प्रेम सगाए। सबसे ऊंचे प्रेम सगाए। बोले वृंदावन बिहारी लाल की जय। भगवान प्रेम देखते हैं। हे राजन, भगवान कभी जात पात मानव को